हेलो फ्रेंड्स, आई एम योर डॉक्टर वसीम कैरोप्रैक्टर। मेरे साथ बैठी है पल्लवी। शी इज़ अ मेकअप आर्टिस्ट और इनको काफ़ी हिप में पेन है और नेक पेन रहता है और बैक में इश्यूज़ हैं। सो ये आपको कब से हुआ पल्लवी जी? काफ़ी टाइम से हो रहा है मुझे ये दर्द, क्योंकि मेरा काम ऐसा है। मैं जी जी, बताइए। ब्यूटिशियन है आप? ब्यूटिशियन हाँ प्लस मेकअप आर्टिस्ट हूँ मैं। हाँ। इसकी वजह से खड़ा रहना पड़ता है मुझे, मेरे काम की वजह से। नॉन स्टॉप खड़े होने की वजह से स्टिफनेस हो जाती है, तो दर्द रहता है। कि कई सारे लोगों ने सजेशन दिया कि मतलब आइस की शेक वगैरह लगा लो और आइस पैक वगैरह हाँ, आइस लगाइए पैक और वगैरह, हाँ। दर्द की दवाई वगैरह खाती थी, पर थोड़ी देर आराम पड़ता था, पर अब नहीं होता ठीक। तो किसी ने मतलब आपके बारे में बताया कि ओके, आपसे कि दिखाना चाहिए। कैरोप्रैक्टर से हाँ जाके जी, मिलो हाँ आप। जी, ओके। आपके हिप में दर्द रहता है और नेक में पेन हाँ रहता जी, है। अच्छा, कितना टाइम हो गया इसको? करीबन 6-7 महीने हो गए? हाँ जी, 6-7 महीने हो गए। ओके। तो कितने देर तक खड़े रहते हो आप एज ए मेकअप आर्टिस्ट? मैक्सिमम अगर काम ज़्यादा हो तो 4-5 घंटे नॉन स्टॉप खड़े चार रहना। पाँच घंटे खड़े रहते हैं। चलिए ठीक है, अब मैं आपका ट्रीट अभी आपसे मेरी बातें हो गई। अब ट्रीटमेंट करते हैं, आपका टेस्ट करते हैं कि एक्चुअल में क्या इशू आ रहा है आपको। तो लेट्स स्टार्ट ट्रीटमेंट। लेट्स गो फॉर ट्रीटमेंट। ओके। गाइस, तो पल्लवी जी, हम आपका एक्चुअली आपने जैसा बताया कि मेरे को नेक में स्टिफनेस रहती है, तो मैं ज़रा ये चेक करूँगा कि पहले आपकी नेक की जो मसल्स हैं वो कितनी काम कर रही हैं, कैसा प्रॉपर वर्क कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। तो मैं थोड़ा सा इनको मूवमेंट करूँगा। तो ये मैं चेक कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पेन आ रही है आपको? हाँ जी, हाँ? हाँ जी। ये देखिए, ये बेसिकली नेक की मसल्स होती हैं जिनकी वजह से आपकी ये जो नेक का पोर्शन होता है ना स्पाइन का, हाँ जी। ये प्रेशर लेता है। तो ये आपकी जो नेक की मसल है ये बहुत ज़्यादा, ये देखिए आपको पेन अभी भी आ रहा है। ठीक है, आप इस साइड हम चेक करेंगे। आपकी नेक की मसल्स बहुत टाइट है जिसकी वजह से आपकी नेक स्टिफ रहती है। ठीक है, मैं एक थोड़ा सा मूवमेंट लेंगे। एक मिनट, आपको कुछ नहीं करना, आप बॉडी को बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें। देखिए, मुझे पता है आप कैरोप्रैक्टर से डरती हैं, लेकिन कैरोप्रैक्टर आपकी हेल्प भी करेगा। डोंट वरी, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ स्टिफनेस फील हो रही है? हाँ, ठीक है। इधर की तरफ देखिए, नेक को रिलैक्स छोड़ो। यहाँ पे नहीं आ रहा ना पेन? ये ठीक है। दिस पार्ट इज बैड कंडीशन। जो आपकी अपर नेक है ना, जो अपर नेक की जो पार्ट है वो काफ़ी स्टिफ है, जिसके वजह से आपको यहाँ पे प्रेशर फील हो रहा है। और आपका देखिए, ये एक मसल होती है स्टेनोमेटल, और ये मसल यहाँ पे देखिए, ये पेन है, ये पेन है। इसके 3 ट्रिगर पॉइंट होते हैं जो पेन है, जिसके वजह से इम्बैलेंसिंग क्रिएट हो गई है। ये मसल प्रॉपर लोड नहीं ले पा रही है, इसीलिए नेक को स्टिफनेस फील करनी पड़ रही है। हाथ को सीधा रखें, ठीक है। अब कैरोप्रैक्टर का काम शुरू हो गया है, ठीक है। अब कैरोप्रैक्टर अपना एडजस्टमेंट दिखाएंगे। मैं आपकी अपर नेक को बेसिकली मैं C3 C2 को एडजस्ट कर रहा हूँ। थोड़ा सा रिलैक्स छोड़े, बॉडी बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने आपका चेक किया है, मसल टेस्ट किया है, तभी मैं ये कर रहा हूँ, क्योंकि आपकी मसल्स टाइट है। सो जब हम इसको रिलैक्स करेंगे तभी ये लूजना फील करेगी, तब आपका नेक रिलैक्स फील करेगा। वेरी गुड, रिलैक्स छोड़े, बिल्कुल अलाउ करें मुझे करने के लिए। वेरी गुड, गुड, रिलैक्स। यस, रिलैक्स, ठीक है। अभी देखो, मैं चेक करूँगा। अब नहीं हो रहा था। अब नहीं हो रहा ना आपको? यहाँ पे बताइए। नहीं। ठीक है, नहीं हो रहा? हाँ जी। नहीं हो रहा, वेरी गुड। अब ढीला छोड़ दें नेक को, मैं नेक को उठाऊंगा, मैं चेक करूँगा। नेक आपको नहीं उठाना, नेक मुझे उठाने दीजिए। यहाँ हो रहा है। ये पार्ट में, हाँ। ये देखिए, दिस इज कॉल्ड C5। देखिए देखिए, C5, दिस इज C5। आपका एक साइड जो है वो लूज, एक साइड वीक है, एक साइड टाइट है, तो इसलिए आपको इधर की तरफ प्रेशर फील हो रहा है। ठीक है, आप लूज छोड़ दो, नेक को बिल्कुल लूज करो। आप तो डर रहे हो, नेक को नहीं छोड़ोगे तो कैसे होएगा? रिलैक्स करो, बिल्कुल रिलैक्स कर दो, नेक को रिलैक्स करो। यस, गुड, वेरी गुड। मुझे अलाउ करो करने के लिए, छोड़ो ना नेक। छोड़ तो रख। नहीं नहीं, आप टाइट कर रहे हैं। वेरी गुड, ऐसे अलाउ करेंगे। यस, नाइस।
इजी इजी इजी। छोड़ दो रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। डन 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 डन। अभी बताएं। अब तो ठीक है। ठीक है, अभी ऐसे ही रहो आप, ठीक है। अब देखो मैं ना टेस्ट करूंगा, ठीक है। मैं ना आपके हाथ को नीचे की तरफ दबाऊंगा ऐसे, पर आपको मुझे इसे दबाने नहीं देना, आपको रोकना है। जैसे मैं नीचे कर रहा हूँ ना, तो कैसे तो रोको? आप रोको, ऐसे ऐसे रोको, नीचे मत जाने दो। अच्छा, ऊपर ही नीचे, हाँ जाना। ऊपर नहीं जाने देना, ठीक है। करो, यस बेटर नाउ, मसल गुड है आपकी, ठीक है। अभी ये जो फिंगर है ना, मैं इसको ऐसे करूँगा, ऐसे, पर आपको इसको मैं खोले रखना है। खोलना है। सभी अलाउ नहीं कर रहे। यहाँ पे पेन आ रहा है आपको, हाँ, इसीलिए ये आपके C7T1 में पेन आ रहा है, इसीलिए आपके जो फिंगर हैं वो अलाउ नहीं कर रहे, क्योंकि ये वीक है। क्योंकि अगर जब मैं इनको प्रेशर दे रहा हूँ ना, तो आप उतना प्रेशर नहीं लगा पा रहे मेरे हाथ को खोलने के लिए, तो इसलिए इसको भी ओपन करेंगे। थोड़ा रिलैक्स छोड़ो, ठीक है। बेसिकली ये हमने पल्लवी जी, ये हमने मसल टेस्ट किया है कि जिससे आपका हमें ये पता चल जाए कि आपकी कौन सी जो स्पाइन की पार्ट है वो ब्लॉक है। उससे हमें ये पता चल जाता है कि हमें किस स्पाइन के पार्ट को ओपन करना है। ये इसे हम मसल टेस्ट करते हैं जो कैरोप्रैक्टर, और हमारे लिए बड़ा इजी हो जाता है ये फाइंड आउट करना कि हाँ आपके T1 और C